गीतों भरी कहानी। आज आपको सुनवा रहे हैं वीरेंद्र कश्यप की लिखी कहानी घाटियों के स्वर। श्रीपुर गांव के मालगुजार ठाकुर रतन सिंह को आज पहली बार लगा कि वे दुनिया के सबसे मालदार इंसान सचमुच आज बने हैं। ठाकुर रतन सिंह को वो सभी सुख सुविधाएं प्राप्त थीं जिनकी अभिलाषा मनुष्य के हृदय में प्रायः बनी रहती है। ऊंची हवेली, नौकर चाकर, खेती पशु, कुशल गृहिणी और 2 पुत्र। परंतु ठाकुर साहब अक्सर कुछ अनमने से, कुछ बुझे बुझे से ही रहते। नैराश्य का सा भाव सदैव उनके चेहरे पर बना रहता। आज बैसाखी का पर्व था। नई उमंग, नई तरंग का दिन। बच्चे से लेकर बूढ़े तक साल भर से इस अवसर की बाट जोह रहे थे। माघ पूस की सर्दी झेलकर किसान रवि की उपज से धरती और प्रकृति का पूजन करने को आतुर था। श्रीपुर में आज ये उत्सव नगर उत्सव बन गया। क्यों? क्योंकि ठाकुर रतन सिंह को इस दिन कन्या रत्न धन प्राप्त हुआ। वो एक पुत्री के पिता बने। उन्हें आज कुछ हासिल हो गया था। हर बैसाखी को श्रीपुर में 2 उत्सव एक साथ मनाए जाते। बैसाखी उत्सव और वीरा का जन्मदिन। वीरा नाम था ठाकुर की इस लाडली का। सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती, मेरे देश की धरती, मेरे देश की धरती। सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती, मेरे देश की धरती। बैलों के गले में जब घुंघरू जीवन का राग सुनाते हैं, जीवन का राग सुनाते हैं। गम को दूर हो जाता है, खुशियों के कमल मुस्काते हैं, खुशियों के कमल मुस्काते हैं। सुन के रहट की आवाजें, सुन के रहट की आवाजें, यूं लगे कहीं शहनाई बजे, लगे कहीं शहनाई बजे। आते ही मस्त बहारों के दुल्हन की तरह हर खेत सजे, दुल्हन की तरह हर खेत सजे। मेरे देश की धरती, सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती, मेरे देश की धरती। धरती पे हल ममता अंगड़ाइयां लेती है, अंगड़ाइयां
जीवन का सुख देती है, जो जीवन का सुख देती है। इस धरती पे जिसने जन्म लिया, इस धरती पे जिसने जन्म लिया, उसने ही पाया प्यार तेरा, यहाँ अपना पराया कोई नहीं, यहाँ अपना पराया कोई नहीं है, सब पे माँ उपकार तेरा है, सब पे माँ उपकार तेरा। मेरे देश की धरती, मेरे देश की धरती, सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती, मेरे देश की धरती। गौतम नानक का खिलते हैं अमन के फूल यहाँ, अमन के फूल यहाँ। गांधी सुभाष टैगोर तिलक, ऐसे हैं चमन के फूल यहाँ, ऐसे हैं चमन के फूल यहाँ। रंग हरा हरी सिंह नलवे से, रंग लाल है लाल बहादुर से, बना बसंती भगत सिंह, रंग अमन कबीर जवाहर से, अमन कबीर जवाहर से। मेरे देश की धरती, मेरे देश की धरती, सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती, मेरे देश की धरती, मेरे देश की धरती, सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती, मेरे देश की धरती, मेरे देश की धरती। समय के झूले ने वीरा को अपनी गोद में लेकर वहां पहुंचा दिया जहां आज उसे चांद, सूरज, तारे, पहाड़, नदी, झरने सबके सब बेहद खूबसूरत और आकर्षक दिखने लगे थे। वीरा का संसार अब अपने पिता की हवेली तक न रहकर अधिक व्यापक हो चला था। वीरा अब गांव के हर घर की लाडली थी। हर पगडंडी पौधा वीरा का सानिध्य पा अपने को धन्य समझता था। श्रीपुर से लगभग 1 मील दूर पहाड़ की चोटी पर एक मंदिर था जहां माघ पूर्णिमा पर हर साल मेला लगता था। डोरू थाली नृत्य इस मेले का विशेष आकर्षण होता। वीरा अपने हमजोलियों के साथ इस साल भी मेले में शामिल हुई। दिन भर लड़कियों का ये दल खेल तमाशे देखने में व्यस्त रहा। अंत में डोरू थाली नृत्य देखा गया और नाच खत्म होने पर वीरा ने देखा कि उसकी सहेलियों में से एक भी वहां न थी। शायद वीरा के साथ परिहास किया गया था। अपने को अकेला पा पहले तो वीरा कुछ घबरा गई, परंतु शीघ्र ही संयत हो उसने सोचा, क्या हुआ जो साथी ने उसे छोड़ गई। कुल 1 मील दूर उसका गांव है। दिन छिपने में भी समय है। 2 चौकड़ी भरी नहीं कि ये पहुंचे अपने गांव, तब एक एक की खबर लूंगी। और वीरा ने मेला छोड़ श्रीपुर को जाने वाली पगडंडी पकड़ ली। ये पगडंडी पहले एक छोटी नदी की ओर जाती थी और नदी पार से पगडंडी दोबारा शुरू हो जाती थी। वीरा बात की बात में नदी तक पहुंच गई। नदी में पानी लगभग घुटने घुटने था। दूसरे पार जाने के लिए नदी के बीचों बीच बड़े बड़े पत्थर स्थित थे ताकि सावधानी पूर्वक उन पर पांव रखकर दूसरी तरफ पहुंचा जा सके।
वीरा नदी का मार्ग लगभग आधा ही तय कर पाई होगी कि एक बड़े से पत्थर पर पांव पड़ते ही पत्थर एक ओर झुक गया और वीरा फिसलकर बीच पानी में गिर पड़ी और चिल्लाने लगी, कोई है, मुझे बचाओ। छप छपाक एक शब्द और वीरा को लगा कि उसे दो बलिष्ठ हाथों ने पकड़ लिया है। क्षण भर बाद वीरा ने अपने को एक आकर्षक नौजवान के सम्मुख शिला पर बैठा पाया। धीरे धीरे वीरा ने आंखें खोली। वो उठ बैठी। बड़ी डरपोक हो तुम, इतने से पानी में गिरकर इतना ज्यादा डरती हो। तुम कौन हो जी? मैं माधो, मिट्टी का नहीं, हाड़ मांस का। अगर मिट्टी का होता तो तुम्हें पानी से निकालते वक्त मैं गल गया होता। धीरे धीरे बह गया होता। क्यों? तुम कौन गांव के हो जी? तुम्हारी बड़ी मेहरबानी, मेरी जान बचाई। मैंने तो पहले ही कहा ना, तुम बहुत डरपोक हो। जितने पानी में तुम जाने की बात कहती हो ना, उतने पानी में जो डूब कर दिखा दे, उसे माधो की तरफ से बैलों की एक जोड़ी इनाम, अभी इसी वक्त। बोलो, तुम्हें चाहिए बैलों की जोड़ी? जी मैं क्या करूंगी बैलों का? अरे हाँ, मैं भी कैसा हूँ, ये भी नहीं जानता कि ये सुंदर कोमल हथेलियां सिर्फ मेहंदी के लिए बनी हैं, हल बैलों के लिए नहीं। क्यों जी, तुम्हारा ब्याह हो गया है? इसमें शर्माने की क्या बात है? हो गया है तो हाँ कह दो, नहीं हुआ तो ना कह दो। सिर हिलाकर भी काम चल सकता है। तुम कौन हो जी? कौन गांव है तुम्हारा? मैं अपना नाम पहले ही बता चुका हूँ, अब नंबर तुम्हारा है। अपना नाम बताओ और मेरे गांव का नाम जानो। मैं वीरा हूँ, श्रीपुर के। बस माधो जान गया, तुम श्रीपुर के मालदार रतन सिंह की बेटी वीरा हो। तुम्हारे कारण ही लोग श्रीपुर को जानते हैं। और तुम्हारे कारण? मेरे कारण लोग मेरे गांव मासों को नहीं, सिर्फ मुझे जानते हैं, माधो को। मैं ठाकुर भीम सिंह का बेटा हूँ और फौजी आदमी हूँ। आजकल छुट्टियों पर आए हो? ये तुम्हें कैसे पता? सारी बातें एक साथ नहीं बताई जाती। अरे बहुत देर हो गई, गीले कपड़े चुभ रहे हैं। मुझे मेरे गांव तक छोड़ाओगे क्या? चलो, आज की छुट्टी में यही सेवा सही। चलो, लेकिन तुम्हारे गांव तक नहीं जाऊंगा वीरा। क्यों? गांव के मालदार की बेटी को छोड़ने उसके गांव जाना पहली बार। तुम्हारे गांव वाले मेरा भारी आदर सत्कार करेंगे और मेरे पास इतना वक्त नहीं है। अच्छा, जैसी तुम्हारी इच्छा। माधो वीरा को श्रीपुर की सरहद तक पहुंचा गया। घाटियों की साक्षी में दोनों ने बातों ही बातों में यह जान लिया कि दोनों अविवाहित हैं। दोनों के पिता एक दूसरे से सुपरिचित थे। दोनों को एक दूसरे का साथ भला, मोहक और सुखद लगा। और बिछुड़ते समय माधो वीरा के बीच एक समझौता हो गया, जिसकी पहली शर्त थी कि दोनों को हर एक दिन चौबटिया खाल के टिब्बे पर मिलना है। वीरा और माधो का मिलन एक नियम बन गया। वीरा माधो को बताती कि उसकी दुनिया में माधो ही माधो है, और माधो वीरा के कान में कहता, कोरा कागज था ये मन मेरा, मेरा मेरा, लिख लिया नाम इससे तेरा, तेरा, तेरा। कोरा कागज था ये मन मेरा, लिख लिया नाम इससे तेरा। सूना आंगन था जीवन मेरा, बस गया प्यार से तेरा।
सपने मैं डरता हूँ, निस दिन सपनों में देखा करता हूँ। टूट न जाए सपने मैं डरता हूँ, निस दिन सपनों में देखा करता हूँ। नैना कजरारे मतवारे ये इशारे, खाली दर्पण था ये मन मेरा, रच गया रूप इसमें तेरा। कागज था ये मन मेरा, लिख लिया नाम इस पे तेरा। खिलने से पहले तेरे मेरे नैनों के मिलने से पहले, हाँ बागों में फूलों के खिलने से पहले तेरे मेरे नैनों के मिलने से पहले। कहाँ थी ये बातें मुलाकातें ऐसी रातें, टूटा तारा था ये मन मेरा, बन गया चाँद होके तेरा। पूरा कागज था ये मन मेरा, लिख लिया नाम इस पे तेरा। जब बादल गरजते हैं तो आवाज सबको सुनाई देती है। बसंत के आगमन को कोई छिपा नहीं सकता। वीरा और माधो का प्यार भी कुछ इसी तरह का था। श्रीपुर से लेकर मासों तक यह मालूम हो गया कि वीरा और माधो एक दूसरे को बहुत चाहते हैं। और वो शुभ दिन भी आ गया जब मालदार रतन सिंह की पुत्री की मंगनी मासों के माधो से तय हो गई। मासों से श्रीपुर तक संध्या होते ही रोज ढोलक की थाप के साथ मंगल गीत गाए जाने लगे। माधो की छुट्टियां खत्म होने को आईं। यह तय पाया गया कि विवाह कुछ दिनों बाद संपन्न होगा। माधो छुट्टी लेकर आएगा और धूमधाम से शादी होगी। मंगनी हो जाने पर वीरा माधो के सामने जाती लजाती थी। माधो उससे मिलने को बेकरार रहता था, परंतु वीरा की सकुचाहट के आगे विवश था। ड्यूटी पर जाने से एक दिन पहले माधो ने वीरा से भेंट की। वीरा, मैं कल पहले गेट से कोटद्वार चला जाऊंगा। छुट्टी बढ़वा लो माधो। नहीं वीरा, 2 महीने हो चुके हैं, अब जाना ही चाहिए। कब आओगे माधो? अरे ये क्या, तुम्हारी आंख में आंसू? जी बुरी बात है। देखो वीरा, रो नहीं, मुझे बुरा लगता है।
लो माधो, देखो अब तो नहीं रो रही हूं ना। वीरा, अच्छा कोई और बात करो। ये बताओ तुम्हारे लिए क्या लाना है? अच्छा, अब बोलोगे भी नहीं? गुस्सा हो क्या? ऐसा न कहो माधो, तुम जल्दी जल्दी लौट आना, मुझे सब मिल जाएगा। कब आओगे? तुम्हारी शादी से कुछ दिन पहले। तुम्हारे लिए एक अदद दूल्हे का इंतजाम जो करना है। कोई गुण ही ना मिला तो फिर इस माधो को ही पकड़ना होगा। अब तो हंस जाओ। हाँ, इस तरह। माधो, मैं तुम्हें पत्र लिखूंगी। ये हुई ना बात। ये लो पता। अगर मेरा पत्र तुम्हें देर से मिले ना तो लापरवाही मत समझना। फौजियों का कुछ भरोसा नहीं होता, किस समय कहां रहते हैं। अच्छा वीरा। माधो, शुभकामनाएं। माधो चला गया। वीरा को लगा कि माधो के बिना उसका जीवन नीरस है, सुनसान, खोया खोया। वो जानती थी कि माधो ने इतनी जल्दी नहीं लौटना है, फिर भी उसे हमेशा माधो का इंतजार रहता। वो इठलाती नदियों से पूछती, मस्त बहारों से कहती।
प्रकृति का चक्र विधान विचित्र है। जिन वृक्षों की टहनियां कभी फूलों के भार से झुकी होती हैं, ऐसा भी समय आता है जब शाखें धरती पर पड़े अपने सूखे पत्तों को सड़ते देख सिसकियां भरती है। सावन की ऋतु में जो पहाड़ी नाले प्रकृति को मुस्कुराने की प्रेरणा देते हैं, ग्रीष्म में अपनी चट्टानों की गर्मी से खुद ब खुद झुलसते हैं और कराहते हैं। कुछ ऐसा ही न्याय वीरा के साथ भी हुआ। भादों का महीना, पिछले 5 दिन से पहाड़ों पर रात दिन मूसलाधार वर्षा, इंद्र देवता से दया की अविरल आरती। रात के 11 बजे ठाकुर रतन सिंह की हवेली से लगी पहाड़ी में भूस्खलन हुआ। एक तूफानी नाला पैदा होकर हवेली पर टक्कर पाने लगा और इससे पहले कि ठाकुर परिवार अपना बचाव करता, हवेली के निचले भाग से धरती सरकी और ठाकुर परिवार के सदस्यों की चीख पुकार को हवेली की बड़ी बड़ी शहतीर और पत्थरों ने अपने शोर से दबा दिया। श्रीपुर के लोगों ने इकट्ठा होने पर देखा कि ठाकुर की हवेली के साथ 2 अन्य मकान भी खंडहर हो चुके थे। ठाकुर रतन सिंह तथा पुत्रों के शव मलबे से निकाले गए। ठकुराइन का शव पहाड़ी नाले में बह गया। एक शरीर जिसमें प्राण शेष थे वीरा का था, जो टीन के ऊपर शहतीर न पड़ने के कारण कुचली नहीं गई, परंतु चोटें बहुत आ गई थीं। वीरा को 4 मील दूर सरकारी अस्पताल में दाखिल करा दिया गया। वीरा की देखभाल के लिए अस्पताल के कर्मचारियों के अतिरिक्त गांव के सभी लोग थे। वीरा पट्टियों में लिपटी थी। माधो को भी तार देकर बुलवा दिया गया। माधो आया। वीरा के जख्म भर गए, परंतु वीरा के स्वस्थ होने पर जो घाव माधो को लगा वो बहुत गहरा था। वीरा अपनी याददाश्त खो बैठी थी। माधो उसे सब कुछ याद दिलाने की कोशिश करता और वीरा रुक रुक कर माधो से यही पूछती कि वो कौन है। माधो को लगा कि वीरा है और वीरा नहीं है। वो अपने लिए भी यही महसूस करता। खिज़ां के फूल पे आती कभी बहार नहीं, मेरे नसीब में है दोस्त तेरा प्यार नहीं, मेरे नसीब में है दोस्त तेरा प्यार नहीं। खिज़ां के फूल पे आती कभी बहार नहीं, मेरे नसीब में है दोस्त तेरा प्यार नहीं। न जाने प्यार में कब मैं जुबां से फिर जाऊं, मैं बन के आंसू खुद अपनी नजर से गिर जाऊं। तेरी कसम है मेरा कोई एतबार नहीं, मेरे नसीब में है दोस्त तेरा प्यार नहीं। मैं रोज लब पे नई एक आह तकता हूँ, मैं रोज एक नए गम की राह तक
खुशी का मेरे दिल को इंतजार नहीं, मेरे नसीब में है दोस्त तेरा प्यार नहीं। गरीब कैसे मोहब्बत करें अमीरों से, बिछड़ गए हैं कई रांझे अपनी हीरों से। किसी को अपने मुकद्दर पे इख्तियार नहीं, मेरे नसीब में है दोस्त तेरा प्यार नहीं। खिज़ा के फूल पे आती कभी बहार नहीं, मेरे नसीब में है दोस्त तेरा प्यार नहीं। वीरा अस्पताल से घर आ गई थी। पिछली याद खो बैठने के कारण उसे अपने सभी संबंधी, नातेदार, परिचित अपरिचित लगते। सब उसे उसका अतीत याद दिलाते। वो कुछ याद करने की कोशिश में दिमाग पर जोर डालती और जोर जोर से चिल्ला उठती, नहीं नहीं, पहले ये बताओ तुम कौन हो, मैं कौन हूँ। समय बीतता गया। वीरा के रोग का कोई निदान न पाकर वीरा के साथ गांव के सभी लोगों का व्यवहार एक समझौता बन गया। और कोई चारा भी तो न था। किंतु माधो परेशान था, बहुत परेशान। माधो के पिता से श्रीपुर निवासियों ने विनती की कि वे जल्दी से जल्दी वीरा को पुत्र वधू बना लें। वीरा को एक स्थायी आश्रय मिलेगा। मुसीबत के तूफान ने उसे बुरी तरह झकझोर दिया है, शायद कभी सामान्य हो सके। ठाकुर भीम सिंह वीरा को प्यार करते थे और अपनी जिम्मेदारी भी जानते थे। उन्होंने हां कर दी। लेकिन माधो के मन में एक कुंठा बनी थी। वो नहीं चाहता था कि वो उस वीरा को अपनी जीवन संगिनी बना ले जो अपने माधो को भूल चुकी थी। वो सोचता, अगर वीरा मुझे सारा जीवन अजनबी जानकर मन ही मन दुखी रही तो वीरा के साथ ये कहां का न्याय होगा? ये कैसा प्यार है? लेकिन माधो सोचता ही रहा, कुढ़ता ही रहा। पिता तथा गांव वालों के सामने उसकी कुछ न चली। वीरा दुल्हन बनी, लेकिन माधो वेदी की परिक्रमा करते समय भी अपने को दूल्हा नहीं मान सका। उसे लगता रहा ये वीरा के साथ एक ज्यादती है, वीरा के विरुद्ध एक षड्यंत्र है जिसमें वो स्वयं शामिल है। वीरा की डोली विदा हुई। श्रीपुर निवासी अपनी लाडली से बिछुड़ रहे थे, उस लाडली से जिसका सब कुछ होते हुए भी कुछ न था, जिसने दिया ही दिया, देखा लिया कुछ नहीं। बारात बधू डोली सहित घाटी में उतर रही थी। श्रीपुर अब काफी पीछे छूट चुका था। पहाड़ी नाला पार कर बारात घाटी की चढ़ाई चढ़ने लगी। इस 1 मील के चढ़ाई चढ़ने तक प्रकृति ने अपना पूरा रूप बदल दिया। दक्षिण दिशा में दिखने वाली बादल की लकीर सारे आसमान में फैल गई, सफेदी कालेपन में बदल गई। हवा आंधी बन गई और देखते ही देखते ओला बरसने लगा। तूफान बढ़ गया। घाटी का मामला था, दुल्हन की डोली थी। तय हुआ कि बारात किसी पेड़ के नीचे रुके। पेड़ के नीचे सब लोगों पर पत्तों से रिश्ती बूंदें टप टप पड़ रही थीं। सब एक दूसरे से लगे सिमटे खड़े थे। बिजली की कड़क और चमक बढ़ती जा रही थी। तूफान ने रफ्तार पकड़ ली। कड़ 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 वृक्ष की कोई शाख कराह रही थी। बचो, शाख टूट रही है, किसी ने कहा। सब इधर उधर भागे। जमीन पर रखी डोली से वीरा को बाहर निकालने के लिए माधो आगे बढ़ा ही था कि तब तक शाख टूटकर डोली पर गिर गई।
बाराती डोली तक पहुंचे, वीरा को बाहर निकाला। वीरा खून से लथपथ थी, सिर पर गहरी चोट आई थी। आज अस्पताल में वीरा के सिर की पट्टी खुलने का दिन था। पट्टी खुली, वीरा ने देखा सामने उसका माधो है। वीरा के सामने माधो और माधो की आंखों में वीरा। माधो, तुम कब आए? वीरा, वीरा, तुम माधो को पहचान रही हो? मैं तुम्हें भूल सकती हूँ क्या माधो? पहले ये बताओ, तुमने अपने आने की खबर मुझे पहले क्यों न दी? वीरा, मैंने तुम्हें सब कुछ लिखा था। लगता है तुम कहीं और थी, इसलिए तुम मुझे लेने आए हो माधो? हाँ वीरा, हाँ। आओ आओ, हम अपने कदमों के ऐसे निशान बनाते चलें जिसकी गवाही सिर्फ आसमां दे। नीला आसमां। माधो। आसमां के नीचे हम आज अपने पीछे प्यार का जहां बसा के चले, कदम के निशान बना के चले। आसमां के नीचे हम आज अपने पीछे प्यार का जहां बसा के चले, कदम के निशान बना के चले। तुम चले तो फूल जैसे आंचल के रंग से सज गई राहें, सज गई राहें। पास आओ मैं पिन्हा दूं चाहत का हार, ये खुली खुली बाहें, खुली खुली बाहें। जिसका हो आंचल खुद ही चमन, कहिए वो क्यों हार बाहों के डाले। अरे आसमां के नीचे हम आज अपने पीछे प्यार का जहां बसा के चले, कदम के निशान बना के चले। बोलती है आज आंखें कुछ भी न आज तुम, कहने दो हमको, कहने दो हमको। बेखुदी बढ़ती चली है अब तो खामोश ही रहने दो हमको, रहने दो हमको। एक बार मेरे लिए कह दो हन के लाल होठों के प्याले। आसमां के नीचे हम आज अपने पीछे प्यार का जहां बसा के चले, कदम के निशान बना के चले। साथ मेरे चल के देखो आई है धूम से अब की बहारें, अब की बहारें। हर गली हर मोड़ पे वो दोनों के नाम से हमको पुकारें, तुमको पुकारें। कह दो बहारों से आई है, उन तक उठकर हम नहीं जाने वाले। अरे आसमां के नीचे हम आज अपने पीछे प्यार का जहां बसा के चले, कदम के निशान बना के चले। आसमां के नीचे हम आज अपने पीछे प्यार का जहां बसा के चले, कदम के निशान बना के चले। अभी आप सुन रहे थे वीरेंद्र कश्यप की लिखी गीतों भरी कहानी घाटियों के स्वर। इसमें भाग लेने वाले कलाकार थे उमेश अग्निहोत्री, दिनेश ठाकुर और मंजू मैनी।
प्रस्तुति थी गौरी शंकर की। गीतों भरी कहानी के अंतर्गत आइए सुनते हैं कुछ फिल्मी गाने। बहारों फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। बहारों फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। हवाओं रागनी गाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। लगा इन गोरे हाथों में, उतर आए घटा काजल, लगा इन प्यारी आँखों में। सितारों मांग भर जाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। बहारों फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। नजारों हर तरफ अब तान दो एक नूर की चादर। बड़ा शर्मीला दिलबर है, चला जाए न शर्मा कर। जरा तुम दिल को बहलाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। बहारों फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। मिल गए आज मेरे सनम, आज मेरे
पर नहीं है कदम। मिल गए आज मेरे सनम, मिल गए आज मेरे सनम। आज मेरे ज़मीं पर नहीं है कदम, आज मेरे ज़मीं पर नहीं है कदम। वो कहाँ छुप रहे थे मैं हैरान थी, वो कहाँ छुप रहे थे मैं हैरान थी। मेरी सदियों से उनसे ही पहचान थी, मेरी सदियों से उनसे ही पहचान थी। ऐसे किस्से ज़माने में होते हैं कम, ऐसे किस्से ज़माने में होते हैं कम। आज मेरे ज़मीं पर नहीं है कदम। मिल गए आज मेरे सनम, मिल गए आज मेरे सनम। आज मेरे ज़मीं पर नहीं है कदम, आज मेरे ज़मीं पर नहीं है कदम। उम्र भर की तड़प को करार आ गया, उम्र भर की तड़प को करार आ गया। उनसे आंखें मिली मुझको प्यार आ गया, उनसे आंखें मिली मुझको प्यार आ गया। याद करती रही मैं उन्हें दम बदम, याद करती रही मैं उन्हें दम बदम। आज मेरे ज़मीं पर नहीं है कदम। मिल गए आज मेरे सनम, मिल गए आज मेरे सनम। आज मेरे ज़मीं पर नहीं है कदम, आज मेरे ज़मीं पर नहीं है कदम। जुल्मी संग आँख लड़ी, जुल्मी संग आँख लड़ी रे। जुल्मी संग आँख लड़ी, जुल्मी संग आँख लड़ी रे। सखी मैं कासे कहूँ, रे सखी कासे कहूँ, जाने कैसे ये गाँठ पड़ी। जुल्मी संग आँख लड़ी रे, जुल्मी संग आँख लड़ी, जुल्मी संग आँख लड़ी रे। वो छुप छुप के बंसरी बजाए, वो छुप छुप के बंसरी बजाए रे। वो छुप छुप के बंसरी बजाए, सुनाए मोहे मस्ती में डूबा हुआ राग रे। मोहे तारों की छाँव में बुलाए, मोहे तारों की छाँव में बुलाए रे। मोहे तारों की छाँव में बुलाए, चुराए मेरी निंदिया में रह जाऊं जाग रे। लगे
मन पे जादू की छड़ी, जुल्मी संग आंख लड़ी रे, जुल्मी संग आंख लड़ी, जुल्मी संग आंख लड़ी रे। सखी मैं कासे कहूँ रे, सखी कासे कहूँ, जाने कैसी ये गाँठ पड़ी, जुल्मी संग आंख लड़ी रे, जुल्मी संग आंख लड़ी, जुल्मी संग आंख लड़ी रे। रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया। मैंने दिल तुझको दिया, मैंने दिल तुझको दिया, ओ रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया। मैंने दिल तुझको दिया, मैंने दिल तुझको दिया, ओ रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया। नैनों में थी प्यार की रोशनी, तेरी आंखों में ये दुनियादारी न थी, तेरी आंखों में ये दुनियादारी न थी। मैं जो दुख पाऊं तो क्या, आज पछताऊं तो क्या, मैं जो दुख पाऊं तो क्या, आज पछताऊं तो क्या। मैंने दिल तुझको दिया, मैंने दिल तुझको दिया, ओ रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया। मैंने दिल तुझको दिया, मैंने दिल तुझको दिया, ओ रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया। देश में तेरे परदेश में सोने चांदी के बदले में बिकते हैं दिल, सोने चांदी के बदले में बिकते हैं दिल। इस गाँव में दर्द की छाँव में प्यार के नाम पर ही धड़कते हैं दिल, प्यार के नाम पर ही धड़कते हैं दिल। चांद तारों के तले रात ये रात चले, चांद तारों के तले रात ये रात चले। मैंने दिल तुझको दिया, मैंने दिल तुझको दिया, ओ रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया। मैंने दिल तुझको दिया, मैंने दिल तुझको दिया, ओ रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया। याद आती रही, दिल दुखाती रही, अपने मन को मनाना ना आया हमें, अपने मन को मनाना ना आया हमें। तू ना आए तो क्या, भूल जाए तो क्या, प्यार करके भुलाना ना आया हमें, प्यार करके भुलाना ना आया हमें। वहीं से दूर से ही तू भी ये कह दे कभी, वहीं से दूर से ही तू भी ये कह दे कभी, मैंने दिल तुझको दिया, मैंने दिल तुझको दिया, ओ रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया। मैंने दिल तुझको दिया, मैंने दिल तुझको दिया, हो रमैया वस्तावैया, रमैया वस्तावैया।
तीर वही एक तारा न जाने कहाँ छुप गया, एक तारा न जाने कहाँ छुप गया। दुनिया वही, दुनिया वाले वही, कोई क्या जाने किसका जहां लुट गया, कोई क्या जाने किसका जहां लुट गया। मेरी आंखों में रहे कौन जो मुझसे कहे, मेरी आंखों में रहे कौन जो मुझसे कहे, मैंने दिल तुझको दिया, मैंने दिल तुझको दिया। ओ रमैया बतावैया, रमैया बतावैया, रमैया बतावैया, रमैया बतावैया। रमैया बतावैया, रमैया बतावैया। इस गीत के साथ ही आज का ये कार्यक्रम समाप्त होता है।